पूरा सुनना, मजा आएगा। एक छिपकली की नीलामी हो रही थी। किसी ने पहली बोली लगाई 1 लाख, दूसरा आदमी 2 लाख, तीसरा आदमी 10 लाख, चौथा आदमी 1 करोड़। इतने में पुलिस पहुंच गई। मामला कोर्ट में गया। वहां जज के सामने फिर बोली लगना शुरू हो गया। पहला 1 लाख, दूसरा 2 लाख, तीसरा 10 लाख, चौथा 1 करोड़। इतने में जज साहब बोल पड़े, इस छिपकली में ऐसी क्या खास बात है कि इतनी ऊंची कीमत है? तभी किसी ने कहा, जज साहब ये छिपकली ही ऐसी चीज है जिससे बीवी डरती है। जज साहब तुरंत खड़े हुए और बोले 2 करोड़।